किस देश में सबसे कठोर कानून बनाया गया है? ऑप्शन ए भारत में, ऑप्शन बी अमेरिका में, ऑप्शन सी सऊदी अरब में, ऑप्शन डी इजराइल में। आंसर है सऊदी अरब में। किस जानवर का दूध गुलाबी रंग का होता है? ऑप्शन ए जिराफ का, ऑप्शन बी ऊंट का, ऑप्शन सी हिप्पो का, ऑप्शन डी बंदर का। आंसर है हिप्पो का। सूर्य के प्रकाश से हमें कौन सा विटामिन प्राप्त होता है? ऑप्शन ए विटामिन के, ऑप्शन बी विटामिन डी, ऑप्शन सी विटामिन बी, ऑप्शन डी विटामिन ए। आंसर है विटामिन डी। मगरमच्छ के कितने दांत होते हैं? ऑप्शन ए 43 दांत, ऑप्शन बी 42 दांत, ऑप्शन सी 80 दांत, ऑप्शन डी 32 दांत। आंसर है 80 दांत। दुनिया का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? ऑप्शन ए ग्रीनलैंड, ऑप्शन बी भारत, ऑप्शन सी श्रीलंका, ऑप्शन डी जापान। आंसर है ग्रीनलैंड। गौतम बुद्ध के लड़के का क्या नाम था? ऑप्शन ए आकाश, ऑप्शन बी श्याम, ऑप्शन सी राहुल, ऑप्शन डी आदित्य। आंसर है राहुल। सबसे ज्यादा प्रोटीन किसके दूध में होता है? ऑप्शन ए गाय के, ऑप्शन बी भैंस के, ऑप्शन सी भेड़ के, ऑप्शन डी बकरी के। आंसर है भेड़ के। भारत का सबसे बड़ा चिड़ियाघर कहाँ स्थित है? ऑप्शन ए दिल्ली में, ऑप्शन बी चेन्नई में, ऑप्शन सी कोलकाता में,
ऑप्शन डी मुंबई में। आंसर है चेन्नई में। किस देश में एक भी सिनेमाघर नहीं है? ऑप्शन ए भूटान में, ऑप्शन बी रूस में, ऑप्शन सी पाकिस्तान में, ऑप्शन डी चीन में। आंसर है भूटान में। लाल नदी किस देश में बहती है? ऑप्शन ए भारत में, ऑप्शन बी वियतनाम में, ऑप्शन सी मलेशिया में, ऑप्शन डी चीन में। आंसर है वियतनाम में। साइकिल का आविष्कार किस देश ने किया था? ऑप्शन ए जर्मनी ने, ऑप्शन बी भारत ने, ऑप्शन सी चीन ने, ऑप्शन डी जापान ने। आंसर है जर्मनी ने। विश्व का सबसे बड़ा स्कूल कहाँ है? ऑप्शन ए अमेरिका में, ऑप्शन बी जर्मनी में, ऑप्शन सी भारत में, ऑप्शन डी इंग्लैंड में। आंसर है भारत में। किस जीव का सिर काटने पर भी वह 7 दिनों तक जीवित रह सकता है? ऑप्शन ए हाथी, ऑप्शन बी घोड़ा, ऑप्शन सी बिच्छू, ऑप्शन डी कॉकरोच। आंसर है हाथी। किस देश में गंदी कार चलाने पर जुर्माना भरना पड़ता है? ऑप्शन ए दुबई में, ऑप्शन बी तुर्की में, ऑप्शन सी इटली में, ऑप्शन डी भारत में। आंसर है दुबई में। मनुष्य का खून कितने दिनों तक स्टोर किया जा सकता है? ऑप्शन ए 24 दिन, ऑप्शन बी 35 दिन, ऑप्शन सी 18 दिन, ऑप्शन डी 40 दिन। आंसर है 35 दिन।
कौन सा पक्षी हाथ लगाते ही मर जाता है? ऑप्शन ए कोयल, ऑप्शन बी मोर, ऑप्शन सी टिटोनी पक्षी, ऑप्शन डी हकमांग बर्ड। आंसर है टिटोनी पक्षी। किस देश में प्लास्टिक के नोट चलते हैं? ऑप्शन ए ऑस्ट्रेलिया में, ऑप्शन बी भारत में, ऑप्शन सी श्रीलंका में, ऑप्शन डी इंडोनेशिया में। आंसर है ऑस्ट्रेलिया में। दुनिया का सबसे छोटा अंडा देने वाला पक्षी कौन सा है? ऑप्शन ए कोयल, ऑप्शन बी तोता, ऑप्शन सी हमिंग बर्ड, ऑप्शन डी गोरैया। आंसर है हमिंग बर्ड। किस सब्जी में सबसे ज्यादा आयरन पाया जाता है? ऑप्शन ए करेला, ऑप्शन बी पालक, ऑप्शन सी मेथी, ऑप्शन डी बैगन। आंसर है पालक। भारत का सबसे सुरक्षित व्यक्ति कौन है? ऑप्शन ए प्रधानमंत्री, ऑप्शन बी राष्ट्रपति, ऑप्शन सी मुख्यमंत्री, ऑप्शन डी राज्यपाल। आंसर है प्रधानमंत्री।